गाइस, क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे पढ़ा लिखा पक्षी कौन सा है? नो वरी गाइस, मैं आपको बताता हूँ। दुनिया का सबसे पढ़ा लिखा पक्षी एक पक नाम का बर्ड है, जो एक तोता है जिसके शब्दकोश में 1728 शब्द आते हैं और 1995 में उसका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी लिखा गया है ना। इंटरेस्टिंग फैक्ट। ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट जानने के लिए यूट्यूब पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में दिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए।